सेम टू यू। नानी आज तो स्पेशल डे, आपने पक्का कुछ अच्छे से बनाया होगा। नहीं, भरता बनाया है। भरता? गोहर तो खा लेती है। नानी आप हर वीडियो में दीदी को खिलाते हो। तू खाता ही नहीं है, नखरे करता है। नानी आपसे नखरे नहीं करूंगा। चल ठीक है, क्या खाएगा? नानी आपने पिछली होली में खीर बनाई थी, बहुत टेस्टी थी, दोबारा बना दो। ठीक है, बना देती हूँ। क्या हो गया, चल क्यों नहीं रहा? ये गैस चूल्हा नहीं चल रहा। अच्छा कोई बात नहीं मम्मी, मैं बना दूंगी। लक्ष्मी जीवार हो नजर